अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ सब ठीक-ठाक होंगे, खुशबाश होंगे अपने घरों में अपनी फैमिलीज़ के साथ। तो ये मैं बना रही हूँ बेटे के लिए ब्रेकफ़ास्ट, उसे स्कूल में लंच देने के लिए। तो आज हो गई है एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी। वो ट्रेजेडी ये है कि बेटे की स्कूल बस हो गई है मुझसे मिस, और मैं बहुत ही जल्दी-जल्दी में उसके लिए लंच बॉक्स रेडी कर रही हूँ। आई डोंट नो कि कैसे बस मिस हो गई है। क्योंकि लास्ट नाइट मुझे बहुत ही तेज़ फीवर हो गया था, और रात में मैं उसे पढ़ा रही थी, काफ़ी टाइम उसके पेपर की तैयारी करवा रही थी। तो वो करवाते करवाते ही हम लोग सो गए हैं, और अलार्म मैंने कब बंद कर दिया, जल्दी से मैंने उसका लंच कर लिया था रेडी। रेडी करने के बाद हम लोग जल्दी से लिफ्ट की तरफ बढ़े। आई थिंक 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर मैंने ये सब कुछ किया। मैंने उसके पापा को उठाया और मैंने बोला कि यहाँ आज हमारे बेटे की बस हो गई है मिस, और जब से स्कूल जा रहा है शायद ये दूसरी से तीसरी दफ़ा ऐसा हुआ है कि मुझसे उसकी बस मिस हो गई है। तो बहुत ही जल्दी जल्दी हम लोगों ने किया। मैंने उसे 5 मिनट के अंदर अंदर कपड़े पहनाए और उसे जल्दी से नीचे लेकर आ गई, और वो भी परेशान था कि आज बस कैसे मिस हो गई। आई डोंट नो अलार्म लगा था, कब लगा, कब मैंने उसे बंद कर दिया। मैं मेडिसिन खा कर सोई थी और बिल्कुल भी पता नहीं चला। जैसे कि आपको पता है कि सर्दियाँ ख़त्म हो रही हैं और गर्मियाँ आ रही हैं, तो मौसम बहुत ही चेंज हो रहा है, और किसी की भी तबीयत ठीक नहीं है, अप डाउन चलता रहता है। हो जाता है समटाइम ऐसा, हम अपने बच्चों की बस मिस कर देते हैं। तो नॉर्मल डेज़ होते तो शायद मैं उसे छुट्टी भी करवा लेती, लेकिन आज था उसका एग्ज़ाम, तो हम लोग भागे उसे छोड़ने के लिए। तो अभी हम लोग जा रहे हैं और बहुत ही प्यारी धूप निकलने वाली है। तो ये था आज के व्लॉगिंग की स्टार्टिंग। तो अगर आपको आज का मेरा ये सारा व्लॉग अच्छा लगता है, थोड़ा सा भी अच्छा लगता है, तो प्लीज़ आप इसे लाइक कर दें, शेयर करें, और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर करें, कमेंट्स करें, और प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बिकॉज़ मेरा चैनल बिल्कुल नया है और मुझे चाहिए आप लोगों का साथ। साथ के लिए करना पड़ेगा आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब। आप सब्सक्राइब करेंगे तो मेरा चैनल ग्रो करेगा। और ये था यहाँ पे क्राउड, और यहाँ पे हम लोग सिग्नल पे स्टॉप हो गए थे। तो बहुत ही 10 to 20 मिनट के अंदर अंदर मैंने बेटे को स्कूल पहुंचा दिया। तो आज था एग्ज़ाम, और ये सुनने में आ रहा है कि शायद आज से स्कूल बंद कर दिए जाए, हॉलीडेज़ दे दें। तो देखिए क्या होता है। बेटे को स्कूल छोड़ने के बाद हमें लग गई थी भूख, और हम जैसे हम बाहर निकले तो हमने सोचा कि अब हमें कुछ खाने के लिए लेना चाहिए। तो यहाँ पे हम पाकिस्तानी सुपरमार्केट की तरफ आए थे, जो कि अजमान में ही है, और वहाँ पे ये नसीब होटल है, नसीब के नाम से। वहाँ पे बिल्कुल अच्छे फ्रेश नान लगते हैं, और तो बिल्कुल पाकिस्तानी स्टाइल का ये नाश्ता होता है, और साथ में चने होते हैं, तो बहुत मज़े का होता है। तो हम लोगों ने सोचा कि हम लोग यहाँ से अपने लिए नाश्ता लेकर चले जाएंगे। और इनके पास काफ़ी कैटेगरी के नान थे, काफ़ी तरह के नान थे, जो कि हम लोग नाश्ते में खा सकते हैं। बिल्कुल पाकिस्तानी स्टाइल का नाश्ता था। तो ये हम लोग घर में लेकर आ गए थे, क्योंकि हम लोग बहुत ही जल्दी में गए थे, इवन कि हम लोगों ने मुंह तक नहीं धोया हुआ था अपना। तो ये हम लेकर आए और हम लोगों ने किया नाश्ता, जो कि बहुत अच्छा था, मज़े मज़े का था। और अभी लंच का टाइम हो गया है, और अभी मैं बना रही हूँ पफ। इसे पफ बोला जाता है। और ये पफ पेस्ट्रीज हैं, जिसे मैं निकाल दूँगी डिफ्रोस्ट होने के लिए। तो ये मेरे बेटे का पसंदीदा खाना है, वो पफ बहुत ज़्यादा शौक से खाता है। तो ये मैं बना के इकट्ठे रख लूँगी। ये रमज़ान की एक स्पेशल है, हम लोग रमज़ान में इसे लाज़िम बनाते होते हैं। तो ये मैं बना के फ्रीज़र में रख लूँगी, काफ़ी इजी रह जाते हैं, और फ़ौरन निकालो और निकाल कर आप बना सकते हो। तो यहाँ मैं साथ में पिज़्ज़े की तैयारी कर रही थी, और उसके लिए मैंने ओवन को प्री हीटिंग के लिए लगा दिया था, लेकिन मैंने पिज़्ज़े की वीडियो नहीं बनाई, क्योंकि मैंने आटा गूंद के उसकी डो को रेडी कर लिया था। और यहाँ पे मैं बेटे के लिए पफ रख रही हूँ। जैसे कि ओवन गर्म हुआ तो उसने बोला कि मामा मुझे पहले एक पफ बना कर दो, तो उसके लिए पफ बना रही हूँ। तो इसे मैं अंदर रखूँगी, और बाद में इसकी साइड पलट कर तो उसे रेडी करके दे दूँगी। उसके बाद मैं रखूँगी पिज़्ज़ा। लेकिन पिज़्ज़े की मैंने वीडियो बिल्कुल भी नहीं बनाई। मैं पिज़्ज़े की वीडियो इंशाल्लाह ताला आपके साथ नेक्स्ट शेयर करूँगी, और उसकी डो की रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँगी मैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ये खजूर
डेट्स डालूंगी। अपने घर में डेट्स लाजिम रखा करें, चाहे आप महंगी रखें या थोड़ी महंगी ना हो, नॉर्मल प्राइस में हो, क्योंकि खजूर जो है वो खाना सुन्नत भी है और ये जो है वो रिज़्क में इजाफे के लिए होती है। घर में खजूर रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। और ये मैं लेकर आई थी केयरफोर से, और ये कोऑपरेटिव से भी मिलती है और भी जगहों से मिल जाती है। ये बाय टू वन गेट वन फ्री थी। और ये सुकरी है, मुझे और मेरे हस्बैंड को सिर्फ सुकरी खजूर पसंद है। यहाँ पे दुबई में बहुत ज़्यादा वैरायटी मिलती है खजूरों की। अभी तो आई मीन पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा वैरायटी है खजूरों की, लेकिन मैं ज़रा ध्यान से लें क्योंकि मिलावट बहुत ज़्यादा होती है। आई मीन काफ़ी ज़्यादा फेक चीज़ें भी देते हैं धोखा देने के लिए। तो थोड़ी सी पहचान करके लें कि सुकरी की पहचान ये होती है। इसका नाम है सुकरी अल कसीम, सुकरी अल कसीम इसका नाम है। और ये जो है ये दुबई की बनी हुई है, दुबई की है। और एक्सपायरी डेट भी हमेशा देख के लें। 500 ग्राम इसके एक पैकेट का वेट है। और इसे मैं ओपन करूँगी। इसकी पहचान ये होती है कि ये जब बहुत ज़्यादा पुरानी हो जाती है तो ये बहुत ही ज़्यादा मतलब कि सॉफ्ट हो जाती है। और जब ये बहुत ज़्यादा थोड़ी नई नई होती है तो ये ऐसी होती है। तो ये बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत ज़्यादा मज़ेदार होती है। तो आप अपने घर में ये रखा करें, ये नहीं तो कोई भी जो आप अफोर्ड कर सकते हैं तो लाजिम खजूर रखें और दिन की 3 खजूरें कम से कम खाया करें। तो मैं इन्हें इसे डाल पफ पफ पेस्ट्री कहते हैं उसको, और भी कई नाम होंगे लेकिन हम इसे पफ ही कहते हैं। और ये हम काफ़ी अरसे से खा रहे हैं जबकि मैं यहाँ पे दुबई में आई हुई हूँ, बल्कि उससे पहले पाकिस्तान में भी खाते थे। तो अब पाकिस्तान हम लोग बेकरीज में जाते हैं, जैसे गोरमे बेकरी है या केक्स एंड बेक्स हैं, तो वहाँ पे भी ये मिलते हैं और बहुत मज़े के मिलते हैं। तो घर में भी बनाए जा सकते हैं और आप इसके अंदर किसी भी किस्म की फिलिंग कर सकते हैं। आप डेट्स की फिलिंग कर सकते हैं, आप चिकन की फिलिंग कर सकते हैं। तो मैं ये ज़्यादा बना रही हूँ तो इसलिए मैं अपने मुताबिक जो है इसमें सॉल्ट और पेपर ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के मुताबिक कर लेंगे, लेकिन मैं आपको बताऊँ कि मेरे पास अभी तकरीबन 15 पीस पड़े हुए हैं पफ के। आई थिंक टोटल 15 पीस मेरे पास पड़े हुए हैं पफ के। और मैं इसमें हाफ टेबल स्पून सॉल्ट का ऐड करूँगी। सॉल्ट बहुत ध्यान से डालेगा क्योंकि अगर सॉल्ट ज़्यादा हो जाए तो फिर पफ अच्छा नहीं लगता, उसका जो वो सॉल्टेड टेस्ट आता है। और इसके साथ मैं हाफ टेबल स्पून जो है वो रेड चिली का डाल दूँगी, तकरीबन हाफ टेबल स्पून। और इसके साथ ब्लैक पेपर भी अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट आप डाल सकते हैं। मैं तकरीबन हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर का डालूंगी। ये मोज़रेला चीज़ है मेरे पास, श्रेडेड। और मैं कोई भी मोज़रेला चीज़ ले लेती हूँ, पक की भी ले लेती हूँ, अल्साफ़ी की भी ले लेती हूँ, जो भी मुझे अच्छे प्राइस में मिले, वैल्यू में मिले। और आप जब भी कभी नया पैकेट देखिए, मैंने पुराना पैकेट खोला था तो मैंने उसमें हाथ मार लिया, लेकिन जब आप कभी भी किसी चीज़ का नया पैकेट ओपन करें तो आप उसके अंदर हाथ बिल्कुल भी ना डालें। इवन के कॉफ़ी वगैरह के अंदर भी गीला स्पून डालने से कॉफ़ी ख़राब हो जाती है। तो इसे मैं बिल्कुल ऐसे ही डालूंगी, हाफ में इसमें डाल दूंगी। और आई मीन इतने पफ के लिए आपको वन जो है हाफ से ज़्यादा ही डाल दूंगी, 1 पैकेट जो है वो आपको डालना पड़ेगा मोज़रेला चीज़ का। और सॉरी मैं इस वक्त ग्लव्स यूज़ नहीं कर रही क्योंकि मेरे अभी एक दिन पहले ही ग्लव्स ख़त्म हुए हैं और मेरे पास अभी टाइम नहीं है कि मैं जाके ग्लव्स लेकर आऊँ, क्योंकि बेटे के स्कूल में एग्ज़ाम चल रहे हैं। अदरवाइज समटाइम वो स्कूल से आता है तो हम लंच टाइम में कभी थोड़ा बाहर निकल जाते हैं, 1-2 घर का काम करना हो। लेकिन अभी मैं बिल्कुल भी नहीं निकल रही और कोई नहीं, मेरे हाथ बिल्कुल साफ़ है क्योंकि जब बच्चों के एग्ज़ाम्स होते हैं तो माएँ जो हैं उनकी भी जिम्मेदारी काफ़ी बढ़ जाती है।
तो मेरी जो वालदा थी, अल्लाह पाक मेरी वालदा को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम दे। सबकी माएँ जो इस दुनिया में नहीं रही, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में आला जगह दे। और मेरी वालदा कहती होती थी कि हम लोग 6 सिबलिंग्स थे, और मेरी वालदा का कहना था कि जब बच्चों के एग्ज़ाम्स होते हैं स्कूल में, तो बच्चों के एग्ज़ाम्स तो होते हैं लेकिन उसके साथ माँ का भी एग्ज़ाम होता है। तो बच्चों के एग्ज़ाम तो स्कूल में होते हैं लेकिन माँ का एग्ज़ाम जो है वो घर में होता है। तो हम माशाल्लाह से 6 बहन भाई थे। तो जब हमारे एग्ज़ाम्स होते थे, फाइनल होते थे या दूसरे होते थे, तो हमारी माँ बहुत ही ज़्यादा बिजी हो जाती थी। एक एक पफ को लेंगे और एक एक पफ में फिलिंग करेंगे। देखिए मैंने बहुत ज़्यादा स्पाइस नहीं रखा क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पाइस अच्छा नहीं लगता, फिर पफ का जो है वो टेस्ट करता है ये ख़राब। और अभी मैं इस सब को अच्छे तरीके से जो है वो बंद कर लूँगी। और आप इसकी का शेप बना सकते हैं 2 से 3। इसको आप ऐसे फिंगर्स की मदद से भी बंद कर सकते हैं। और ये देखिए आपने इसे ऐसे फिंगर की मदद से बंद कर लेना है। ये मेथड शादी होने के बाद मैंने अपनी नंद से सीखा था, और वो कुकिंग में माशाल्लाह से बहुत ही ब्रिलियंट थी, बल्कि है भी। तो ये मेथड मैंने उससे सीखा था। जब स्टार्ट किया था तो तब बिल्कुल भी नहीं आता था, लेकिन अभी आ चुका है। तो एक इसका ये तरीका बनता है, एक इसका ये तरीका बनता है। मतलब आप इसे मुख्तलिफ तरह की शेप्स दे सकते हैं। जब मेरी नंद बनाती थी तो मैं उसके हाथों की तरफ देखती थी और मैं देखती थी कि वो इनको कैसे शेप देती है, तभी मुझे बिल्कुल भी नहीं आता था। मुझे कुकिंग रेसिपीज बनाने का बहुत शौक है, कुकिंग का बहुत शौक है शुरू से ही। लेकिन कभी मौका नहीं हो पाया कि मैं यूट्यूब पे आऊँ। और काफ़ी टाइम से मैं सोच रही थी कि मैं यूट्यूब पे अपना चैनल स्टार्ट करूँ। तो अभी मैंने गुस्से में आके कि क्यों नहीं मैं टाइम निकाल पा रही, मुझे टाइम निकालना चाहिए। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपना चैनल स्टार्ट कर लिया है, और इस होप के साथ किया है कि बहुत ही अच्छे लोगों के साथ मेरा वास्ता होगा, बहुत ही अच्छे लोगों के साथ मेरी हाई हेलो होगी, एक अच्छा मुझे मिलेगा प्लेटफॉर्म। और आप इसे इस तरीके से भी बंद कर सकते हैं। ये देखिए, देखिए आप इसे इस तरीके से भी बंद कर सकते हैं। लेकिन मैंने इस तरीके से ट्राई करके देखा तो मेरा ना कभी कभी बाहर आ जाता है, फीलिंग जो है वो आउट हो जाती है। तो आप इसे इस तरीके से भी ट्राई कर सकते हैं। और फिर उसके अलावा आप एक प्लेन नाइफ लेंगे। नाइफ ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। ओके, ऐसा भी आप ले सकते हैं, आपकी अपनी मर्जी है। तो आप जो है इसे इस तरीके से आप इसकी डिजाइनिंग कर सकते हैं। ओके, इस तरीके से आप कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आप ऐसे कर सकते हैं, इसके ऊपर शेप दे सकते हैं। और इसके साथ आप ऐसे कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं करना वरना आपकी फीलिंग जो है वो आउट हो जाएगी। यहाँ पे ये मैं सारे बना के रख लूँगी, फ्रीज कर लूँगी। ये रमज़ान की हमारी बहुत ही स्पेशल रेसिपी है। रमज़ान में जो है हम लोग ये लाजिम बनाते हैं और डेली बनाते हैं। इंशाल्लाह ताला से रमज़ान स्टार्ट होने वाला है, तो मैं ये तो नहीं कहती कि मैं बहुत ही ऑथेंटिक रेसिपीज आपके साथ शेयर करूँगी, बिकॉज अभी मेरे चैनल का बिल्कुल स्टार्ट है। तो इंशाल्लाह ताला अगले साल में तो बिल्कुल मैं एक रमज़ान में एक प्लानिंग के साथ आऊँगी। लेकिन इस साल भी मेरी पूरी कोशिश है कि मैं जो भी रेसिपीज़ बनाऊँ आपके साथ शेयर करूँ, आपको दिखाऊं कि क्या क्या यहाँ पे बनता है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा अरबिक रेसिपीज हैं, अरबिक डेजर्ट्स हैं, जो मतलब कि जब से यहाँ पे शादी हुई है तब से खा रहे हैं, बनानी भी आती है, लेकिन आपके साथ अब शेयर करूँगी। और आई होप आप पसंद करेंगे और आप अप्रिशिएट करेंगे। और
अगर आपको मेरी ये रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं, मेरा चैनल अच्छा लगता है, तो प्लीज़ आप इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको रिसीव हो सके और आप देख सकें आपके साथ मैंने अपनी कौन सी रेसिपी शेयर की है। तो अब मैं इस सब को बना लूँगी। तो पफ पेस्ट्रीज जो है वो मैंने सारी कर ली हैं रेडी, और अभी मैं ये एक तरीके के साथ इस पैकेट में डाल दूँगी और इसे डालने के बाद मैं फ्रीज़र में रख दूँगी और जब भी मुझे ज़रूरत होगी मैं निकालूँगी और बना लूँगी। फ्रीज़र से निकालने के फ़ौरन बाद आपने बिल्कुल भी नहीं बनानी, मैंने आपसे पहले भी ये कहा है, क्योंकि फिर आपकी पफ पेस्ट्री बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी, क्योंकि वो फ्रीज़ हुई होगी, बर्फ़ बनी होगी, और उसे 5 से 10 मिनट बाहर निकाल के रखें और फिर बनाएं। और पफ पेस्ट्रीज़ को जब आप बनाने के लिए बाहर निकालते हैं फिलिंग करने से पहले, तो उसे बहुत ज़्यादा टाइम बाहर नहीं रखें, क्योंकि वो फिर ड्राई होना शुरू हो जाती हैं और उसके एजेस ड्राई होकर टूट जाते हैं और फिर अच्छे तरीके से वो बाउंडिंग नहीं हो पाती। तो ये बन गई थी पफ पेस्ट्रीज रमज़ान की एक डिश में से, ये भी एक डिश है और इसे हम फ्रीज के लिए रख देंगे। और ये मैंने बनाया था पेपरोनी पिज़्ज़ा, और नेक्स्ट इंशाल्लाह ताला जब भी मैं बनाऊंगी तो मैं आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करूंगी कि मैं कौन सी चीज़ यूज़ करती हूँ और कौन सी पेपरोनी ज़्यादा बेटर रहती है। 2 से 3 तरह की पेपरोनी आती है, लेकिन ये वाली पेपरोनी बहुत ही ज़्यादा मज़े की अच्छी थी और बहुत ही मज़े का पिज़्ज़ा बना, हमने इंजॉय किया। और लंच करने के बाद फारिग होने के बाद मैंने घर को बिल्कुल नीट एंड क्लीन कर लिया था, क्योंकि ये वीकेंड था और जुमेरात वाले दिन मैं करती हूँ घर की डीप क्लीनिंग, और डीप क्लीनिंग करने के बाद मैंने ये लुबान दोहाया था घर में। जुमेरात वाले दिन लाजिम मैं लुबान दोहाती हूँ, और ये मैंने बहुत ही अच्छा लुबान लिया हुआ है। इसका भी मैं आपको रिव्यू दूंगी कि मैंने कहाँ से और कितने का लिया है। और जब भी आप ये लुबान दोहाएं तो आप अपने घर में एसी ज़रूर ऑन कर लिया करें, क्योंकि फिर सारी खुशबू एसी में चली जाती है, और फिर जब आप एसी ऑन करते हैं तो उससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो वीक में 2 दफ़ा ये मस्ट होता है। यहाँ अरेबिक लोग अपने घरों में डेली बेसिस पे ये लुबान दोहाते हैं। इसमें एक कोयला आता है और लुबान होता है, कोयला होता है, और ये होता है और साथ में होता है बखूल। तो इसकी बहुत ही ज़्यादा प्यारी खुशबू है। ये अजमल से भी मिल जाता है और यहाँ पे रसासी से भी मिल जाता है। ये यहाँ से काफ़ी अच्छी क्वालिटी के मिल जाते हैं। अदरवाइज़ आपको बहुत सारे डिस्काउंट सेंटर्स में आपको ये लुबान मिल जाएगा, और उसके अलावा काफ़ी जगहों से ये लुबान मिल जाता है। डिस्काउंट सेंटर्स हैं, केयरफोर में, नेस्टो, लुलू, किसी भी हाइपर मार्केट में आप ये लुबान ले सकते हैं। लेकिन मैंने जो लिया है मैं आपको उसका व्यू दूंगी, क्योंकि इससे पहले मैं बहुत सारे लुबान बखूल यूज़ कर चुकी हूँ, लेकिन ये वाला जो है ये वाकई में ही बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। इवन कि मैं पहले वाले जो यूज़ करती थी, जो मैंने इधर उधर की हाइपर सुपरमार्केट से लिए हुए हैं, तो वो मैं डेली बेसिस पे जलाती थी, लेकिन उनकी इतनी प्यारी खुशबू नहीं होती थी। लेकिन ये वाला जो है वो मैं वीक में सिर्फ 2 दफ़ा दुखाती हूँ, और मैं अपना रूम का सबसे पहले मैं अपने रूम में रखती हूँ। रूम में रखने के बाद मैं कबर्ड की सारी जो है वो पूरी कबर्ड के डोर्स ओपन कर देती हूँ और दरवाज़ा बंद कर देती हूँ, तो सारे कपड़ों के अंदर इसकी खुशबू चली जाती है और बहुत ही प्यारी स्मेल आती है। तो इसके साथ एक तो आपके घर में कोई मक्खी मच्छर वगैरह नहीं रहेगा, कॉकरोचेस भी बहुत कम आते हैं, तो घर में एक पीसफुल सा एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाता है। और यहाँ पे मैंने की थी अपने ड्रेसिंग टेबल की क्लीनिंग, क्योंकि डस्ट हो जाता है चीज़ों के ऊपर तो वो बहुत बुरा लगता है। तो यहाँ पे सारी परफ्यूम्स वगैरह की टेस्टिंग जो है वो कर ली थी, और अभी उन्हें कर रही हूँ सेट। मैं आपको अपनी सारी परफ्यूम्स का रिव्यू दूँगी और बताऊँगी कि इनमें से कौन सी अच्छी है और कौन सी इतनी अच्छी नहीं है, क्या एक्सपीरियंस रहा है सबके साथ। तो ये है मोस्चीनो फनी, जो कि मेरी सबसे फेवरेट परफ्यूम है, और इसकी भी मैं डिटेल आपको दूंगी कि ये इस परफ्यूम से मेरा क्या रिलेशन है। और बहुत
अभी कंप्लीट हो गई थी यहाँ की सेटिंग और सब ऑर्गेनाइज हो गया था। और ये रहा ड्रेसिंग टेबल की फ़ाइनल लुक। तो सारा डस्ट ख़त्म हो गया था और मैं आपको अपनी सारी चीज़ों की डिटेल दूंगी। और अभी मैं पी रही थी कॉफ़ी और इसके साथ मैं लूँगी 3 डेट्स, क्योंकि डेट्स दिन में 3 खाना बहुत अच्छी होती है। और मैं यहाँ पे लूँगी डेट्स और इंजॉय करूँगी कॉफ़ी के साथ, और साथ में खिला रही थी बेटे को खाना। और अभी हो गया था डिनर का टाइम और तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, तो हस्बैंड ने बोला कि आज रात में खाना कुछ नहीं बनाओ। तो फिर हमने ग्रिल चिकन मंगवा ली थी। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। इसके साथ सलाद है और बैंगन का एक सॉस है और साथ में खूबस है, हमस है, और ये हम करेंगे इंजॉय। और ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस थी, मज़े की थी और अच्छा खासा डिनर हो गया था। तो ये आप भी खा सकते हैं, काफ़ी मज़े की होती है। और ये था मेरा आज का व्लॉग। आई होप आपको मेरा सारा व्लॉग अच्छा लगा होगा, मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगी हुई होंगी। तो अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा है, आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगी है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। और लाइक भी करें और शेयर भी करें। और इंशाल्लाह ताला अभी नेक्स्ट व्लॉग में आपके साथ मुलाकात होगी एक अच्छे से व्लॉग के साथ, एक अच्छी सी मोटिवेशन के साथ। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।